आपका मोबाइल का साउंड 10 गुना बढ़ जाएगा। सिर्फ आपको ये तरीका आपके मोबाइल में सेटिंग कर देना है, ठीक है। तो आपके मोबाइल जितना आवाज़ करेगा उतना किसी का नहीं करेगा। बस आप इस वीडियो को पूरा देख लीजिए। अगर आपके मोबाइल में साउंड कम है तो आप 10 गुना उसे बढ़ा सकते हैं। तो मैं आपको 3 टिप्स दूंगा और इसमें सिखाऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल का साउंड बढ़ा सकते हैं। जैसे कि आपके मोबाइल पे कॉल आता है तो साउंड नहीं सुनाई देता है, और कई प्रकार के आप वीडियो देखते हैं तो साउंड नहीं सुनाई देता है, और आपके मोबाइल पे कॉल आता है तो साउंड नहीं सुनाई दे रहा है। कई सारे प्रॉब्लम हैं साउंड के, लेकिन आपको मैं बताऊंगा कि कैसे आप अपने मोबाइल के साउंड को 10 गुना बढ़ा सकते हैं। तो पहला नंबर 1 ट्रिक है ये कि आप अपने सेटिंग में जाएंगे और यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके फ़ोन में सेटिंग होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारे फ़ोन में है, ठीक इसी प्रकार के सेटिंग आपके फ़ोन में होगा। आप कोई भी फ़ोन चलाते हैं उसमें सेटिंग होगा, तो आपको सेटिंग पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस प्रकार ऑप्शन दिखाई देगा। उसके बाद आपको ऐसे ऊपर बढ़ाना है और यहाँ पे साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन है। तो ये हमारे फ़ोन में बीच में है, आपके फ़ोन में नीचे भी हो सकता है। तो आपको इसको ढूंढ लेना है, साउंड वाइब्रेशन को ढूंढने के बाद आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ऊपर ऐसे स्क्रॉल करना है। उसके बाद इसमें एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा वॉल्यूम का, VOLUME, ठीक है। तो आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप देखेंगे कि सारा आवाज़ इस प्रकार आपके फ़ोन में होगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो आपको इसको फुल करना है, ठीक है। और यहाँ पे रिंगटोन का साउंड हमने बढ़ा दिया है। उसके बाद मीडिया पे क्लिक करेंगे और इसको बढ़ा देंगे। उसके बाद नोटिफिकेशन को बढ़ा देंगे और सिस्टम को बढ़ा देंगे। तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हमने बढ़ाया है आपको सिखाने के लिए, आप इसे पूरा फुल रखिएगा। तो आपके मोबाइल पे कॉल आएगा या कोई भी रिंगटोन आप सेट करके रखे हैं, कॉल आने के बाद सुनाई देगा, ठीक है। और दूसरा, आपके व्हाट्सएप पे जो वीडियो आता है या आप यूट्यूब पे वीडियो देखते हैं या फेसबुक पे तो आवाज़ नहीं आता है, तो मीडिया का साउंड बढ़ा दीजिएगा तो आवाज़ सुनाई देने लगेगा। उसके बाद नोटिफिकेशंस है, तो आपको यहाँ पे नोटिफिकेशन का आवाज़ बढ़ा देना है, फुल रख देना है। तो आपके मोबाइल पे जितने सारे नोटिफिकेशन आएंगे वो सुनाई देंगे। उसके बाद सिस्टम, यानी कि आपके मोबाइल पे कॉल आता है तो आपको आवाज़ सुनाई नहीं देता है, या आप कॉल किसी के पास करते हैं तो घर घर करके आवाज़ आता है तो भी सुनाई नहीं देता है। तो इसको फुल रखना है। यानी हमारे कहने का मतलब है कि एक तरीका से नहीं, 4 तरीका से आपको आवाज़ फुल रखना है। रिंगटोन, मीडिया, नोटिफिकेशन, सिस्टम, ये सब को फुल कर दीजिएगा। उसके बाद आपका मोबाइल का आवाज़ ठीक हो जाएगा। और ये तरीका हो गया। और दूसरा तरीका ये है कि आपके मोबाइल के जो साउंड है, जो बैक साइड में होगा, जो बटन दबा के आप बढ़ाते हैं घटाते हैं, तो उसको प्रेस करके बढ़ा दीजिएगा तो उससे भी बढ़ सकता है। और यहाँ पे जो स्पीकर होता है वहाँ पे गर्दा जब ढुक जाता है उसमें तो सुनाई नहीं देता है, तो उसे ब्रश से साफ़ कर लीजिएगा। तो ये सब ट्रिक है जो आपके मोबाइल के साउंड बढ़ा सकता है। और मेरे चैनल पे अगर आप नए आए हैं तो लाइक करके और साथ में सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।